أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وتفقد الطير اور گم پایا پرندے کو، فقال تو کہا سیدنا سلیمان علیہ السلام نے، ما لیا کیا ہے مجھے، ما لیا ما کیا لیا میرے لیے، مجھے کیا ہے، لا ارى الہدہد کہ نہیں میں دیکھ رہا ہدہد کو، ام کان من الغائبین یا پھر وہ غائب لوگوں میں سے ہے، وہ غائب ناموجود غیر موجود لوگوں میں سے ہے، یعنی جب ان کے پاس لشکر اکٹھے کیے گئے تو اس میں جانور بھی تھے، جن بھی تھے، انسان بھی تھے، پرندے بھی تھے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے ہدہد پرندہ نظر نہیں آ رہا، یا تو مجھے نظر نہیں آ رہا ایک مخصوص پرندہ ہدہد، اتنے زیادہ لوگوں میں، اتنے زیادہ افراد میں، اتنی زیادہ تعداد میں مجھے نظر نہیں آ رہا اور وہ موجود ہے، وہ بول کر بتا دے میں موجود ہوں، یا پھر وہ موجود نہیں ہے. تعداد اتنی زیادہ تھی، جب تعداد زیادہ ہو تو بعض دفعہ بات کرنے والا وہ کہتا ہے فلاں شخص موجود ہے، تو اگلا بندہ بتا دیتا ہے موجود ہو کہ میں موجود ہوں. اس سے بھی پتہ لگتا ہے کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کو غیب کا علم نہیں تھا. لأعذبنه عذابا شديدا، البتہ میں ضرور عذاب دوں گا اس کو، سزا دوں گا اس کو، عذابا شدیدا بڑے سخت عذاب کی. او لأذبحنه، یہ لفظ ہے او لأذبحنه، یہ لام الف لا اور بعد میں اذبحن، یہ اس طرح نہیں ہے، یعنی لا اذبحنه نہیں ہے، کہنے کو دو الف ہیں، ایک الف لام الف لا والا ہے اور ایک الف ذال سے پہلے ہے، لگتا ہے جیسے یہ لا اذبحنه ہے، نہیں ایسی بات نہیں ہے. اسی لیے وہ جو لام الف لا جو الف ہے اس کے اوپر حمزہ ہے، نہ کہ وہ جو بعد میں الف ہے اس کے اوپر حمزہ ہے، تو یہ پہلے الف کے اوپر حمزہ ہے اور دوسرا الف کے اوپر گول دائرہ ہے جو سائلنٹ کی علامت ہے کہ یہ دوسرا الف پڑھا نہیں جائے گا، تو یہ اصل میں اولا اذبحنه ہے. اگر یہ الف پڑھا جائے لا لام الف لا اور اس کو واحد متکلم کا صیغہ سمجھا جائے فعل مضارع کا، تو پھر یہ فعل مضارع منفی ہو جائے گا اور معنی نیگیٹو میں چلا جائے گا، منفی میں چلا جائے گا، لیکن یہاں معنی منفی میں نہیں ہے، یہاں معنی پازیٹیو میں ہے اور یہ لام تاکید کیا ہے. اولا اذبحنه جیسے لأعذبنه ہے اسی طرح ہی اولا اذبحنه، البتہ میں سزا دوں گا اس کو، بہت سخت سزا، یا البتہ میں ضرور ذبح کر دوں گا اس کو. تو یہ لأذبحنه ہے، لأذبحنه، یہ لا نافیہ نہیں ہے، یہ شروع میں لام تاکید کا ہے، پھر حمزہ ہے جو واحد متکلم کا حمزہ ہے، اور جو آگے ایک اور الف نظر آ رہا ہے وہ سائلنٹ ہے. اولا اذبحنه یا میں اسے ضرور ذبح کر دوں گا، اولا یاتینی یا البتہ وہ ضرور لائے گا میرے پاس، بسلطان مبین، ایک واضح دلیل، لیاتینی اصل میں لیاتیننی ہے، تو لیاتیننی ہے اصل میں، تو وہ نون گر گیا ہے لیاتیننی، اور یہ سارے اصل میں لام تاکید بانون ثقیلہ ہیں. اعذب عذب يعذب سے واحد متکلم کا صیغہ ہے، اعذب اعذب سے لا اعذبن،
ذبح يذبح مجرد اسے اذبح اور لا اذبحن لام تکون بان ثقیلہ فعل مضارع واحد متکلم کا صیغہ ہے. یاتینی اصل میں یاتیو ہے اتا یاتی مجرد ہے ضرب یضرب تو اس سے یہ پہلا صیغہ ہے فعل مضارع کا یاتی اور پھر لام تکید بانو ثقیلہ بنا تو لیاتین اور پھر آگے نون یا لیاتیننی وہ ضرور لائے میرے پاس تو نون گرا ہوا ہے لیاتیننی یا وہ ضرور لائے میرے پاس ہم اس کا معنی لائے کیوں کر رہے ہیں اصل میں تو اتا یاتی کا مطلب آنا ہوتا ہے کون بتائے گا آپ میں سے اتا یاتی کا مطلب آنا ہوتا ہے مطلب ہونا چاہیے یا البتہ وہ ضرور آئے میرے پاس لیکن ہم اس کا معنی لائے کیوں کر رہے ہیں جی حلمی مجیب نون سکیلا کی وجہ سے نہیں نون کی وجہ سے تو زور پیدا ہوا معنی میں تو یہ آتی کا مطلب وہ آتا ہے یا آئے کی وجہ سے ہاں جی یہ بعد میں جو با ہے تو اس وجہ سے بعد میں با آ رہا یہ متعدی ہو گیا ہے بالکل ٹھیک اولا یاتینی بسلطان یا البتہ وہ ضرور لائے گا میرے پاس بسلطان دلیل اب با کا معنی نہیں کریں گے کیونکہ با نے تو متعدی بنا دی ہے پیچھے سلطان دلیل مبین واضح تو حضرت سلمان علیہ السلام نے کہا کہ میں اس کو بڑا سخت عذاب دوں گا یا اس کو ذبح کر ڈالوں گا یا پھر یعنی دونوں باتیں ایک ہی ہیں بڑا سخت عذاب دوں گا بہت سخت سزا دوں گا قتل ہی کر ڈالوں گا ذبح ہی کر ڈالوں گا بہت سخت سزا ہے یا پھر وہ کوئی زبردست دلیل پیش کرے یعنی جب بلایا ہے تو پھر بغیر اطلاع کے وہ آیا نہیں تو یہ ایک بڑا جرم ہے تو اتنا سخت فیصلہ اور اتنی سختی اصل میں نظم قائم کرنا ہو سسٹم بنانا ہو تو اس کے لیے سختی ضروری ہوتی ہے نظم قائم کرنے کے لیے تو اگر بلایا جائے تو وہ آئی نہ یا وہ بتائی نہ کہ کیوں نہیں آئے تو یہ ایک بڑا جرم ہوتا ہے انہوں نے کہا میں سخت سزا دوں گا یا ذبح کر دوں گا یا پھر وہ میرے پاس واضح دلیل لائے ہاں کوئی عذر ہو سکتا ہے عذر پیش کر دے تو پھر ٹھیک ہے فما کیسا غیر بعید بس وہ ٹھہرا یعنی وہ ہدہد وہ پرندہ غیر بعید زیادہ دیر نہیں تھوڑی دیر یعنی تھوڑی دیر ہی گزری تھی فقال تو اس نے کہا یعنی تھوڑی دیر ہی گزری تھی ابھی اس بات کو کہ وہ پرندہ آ گیا فقال تو اس نے کہا احط میں نے احاطہ کیا ہے احاط یحیط احاطہ کرنا گھیر لینا کسی چیز کو علم کے ذریعے مجھے کسی چیز کا پتہ لگ جانا جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں احاط بکل شیء علما اللہ نے احاطہ کیا ہے ہر شے کا علم سے ولا یحیطون بشیء من علمہ آیت الکرسی میں تو احاطہ علمی میں نے احاطہ کیا ہے یعنی میں نے معلومات لی ہیں مجھے پتہ لگا ہے بما لم تحط به ساتھ اس کے جس کا احاطہ آپ نے نہیں کیا ساتھ اس کے جو لم تحط به نہیں تو نے احاطہ کیا به اس کا میں مجھے اس چیز کا علم ہوا ہے جس کا آپ کو علم نہیں ہوا اے سلیمان علیہ السلام وجئتک اور میں آیا ہوں آپ کے پاس جاء یجیء ضرب یضرب مجرد اسے کون سا صیغہ ہے واحد متکلم فعل ماضی غائب واحد متکلم فعل ماضی غائب کا کیا مطلب ہے میرے منہ سے نکلی معروف کہنا تھا اچھا معروف تو یہ واحد متکلم ہے تو یہ جی تو کیسے بن گیا
पहला सीगा तो जाआ है, पहला सीगा दरअसल जाया आ है। अच्छा जा जा जाऊ जाअत जाअता, छठा सीगा वहां से मतलब नहीं। तो ये कुलना वाला कायदा लगा, कुलना या खिफना वाला कायदा, बेहना वाला कायदा लगा है। तो अब जो असल में जाया आया है, या अलिफ से बदला हुआ है, अब वो अलिफ पे गिर जाएगा, इसलिए कि बाद में वो जो हमजा है वो साकिन हो गया छठे सीगे में। जब हमजा साकिन हो गया तो पीछे अलिफ इल्तिका साकिन की वजह से अलिफ पे गिर गया। जब अलिफ गिर गया तो अब फा कलमा उस पर अब या तो पेश आनी है या जेर आनी है। तो पेश तब आती है जब वो वाव हो और उस पर जबर या पेश हो, आइन कलमा। और अगर वो वाव हो जिस पे जेर हो या वो या हो उस पर कोई भी हरकत हो, तो फिर फा कलमा पे जेर आ जाती है। जैसे खवीफा से खिफना, बाया से बेना, जाया से जिना, जिना जि तुमा जि तुम जिती जि तुमा जि तुन्ना जि तु जिना। तो जि तु का मतलब क्या है, असल मतलब इसका क्या है? जी वैसे तो होता है मैं आया हूँ लेकिन यहाँ पे मैं लाया हूँ। लाया हूं माना आगे करेंगे। जो बाहर है गालिबन इसकी वजह से बनाबा है लेकिन जी, आगे बाकी वजह से ये मुतादी हो जाएगा। मैं लाया हूं का आपके पास, मिन सबा इन सबा से, बिन अबा इन। अब जब बा का माना हम कर चुके हैं, मुतादी बना दिया है, तो खबर अब बा का माना नहीं करेंगे। यकीन यकीनी, कोई शको शुबा वाली खबर नहीं है, यकीनी खबर मैं लाया हूं आपके पास सबा से। सबा एक कौम का नाम भी है, कौम सबा जिनको कहते हैं, जिसका जिक्र सूरह सबा में है, लकद कान लिसबइन फी मस्कनिहिम आया। कौम सबा में उनके घरों में एक निशानी थी। और सबा एक इलाके का नाम भी है जो यमन के आसपास है। जिसको आजकल मारिब भी कहते हैं। तो ये सबा इलाका है। तो हुदूद ने कहा कि मैं जो लेट हुआ हूँ, मेरे लेट होने की एक वजह है, मुझे वक्त पे आना चाहिए था, लेकिन एक वजह से मैं लेट हुआ हूँ कि मुझे ऐसी बात का पता लगा है जिसका ए सुलेमान अलैहिस्सलाम आपको भी नहीं पता। मुझे मैंने इस ऐसी बात का इहाता किया है, ऐसी बात मेरे इल्म में आई है जो आपके इल्म में भी नहीं है। वो क्या चीज़ है? वो ये चीज़ है कि मैं लाया हूँ आपके पास एक यकीनी खबर। कहाँ से? सबा से, सबा इलाके से एक यकीनी खबर आपके पास लाया हूँ। तो हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने कहा था कि ये क्यों नहीं आया, ये आया ही नहीं, लेट हो गया है, तो ये सख्त सजा का मुस्तहिक है, या कोई उजर पेश करे। तो ये उसने अपना उजर पेश किया और ये एक वैलिड उजर है। उसने कहा मैं गुजर रहा था वहां से, आते आते वहां मैंने अजीब चीजें देखी, उसकी वजह से मुझे वक्त लग गया, तो मैं आपके पास वहां से नई मालूमात लेकर आया हूँ, ऐसी मालूमात जिसका आपको भी नहीं इल्म। और मैं जो मालूमात लाया हूँ ये कोई शक्को शुबा वाली मालूमात नहीं है, मैं पूरी तहकीक करके अच्छी तरह जायजा लेकर यकीनी खबर लाया हूं। ये एक परिंदा है। और देखिए मैंने कल भी जिक्र किया था कि इंसान को अल्लाह ने अकल दी है सबसे ज्यादा, तो मखलूकात से ज्यादा, लेकिन जिनको हम बेअकल समझते हैं, बेसमझ समझते हैं, आप देखिए उनके पास भी एक हद तक शऊर मौजूद है। ये शऊर जानवरों में भी है, ये हशरात में भी, चींटी में भी है, ये परिंदों में भी है। और ये शऊर सिर्फ जानदारों में ही नहीं है, ये नबातात के अंदर भी है, बल्कि ये जमादात के अंदर भी है।
या आप इसमें बातें भी करते हैं? जानवर, परिंदे, इनके अंदर शऊर भी है। अल्लाह ताला जब चाहे जिससे बात कर लें, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। और एक हद तक शऊर जमादात में भी है, जमादात को भी अल्लाह ने जिस काम के लिए पैदा किया है वो वही काम करते रहते हैं। ये समुंदरों के में, पहाड़ में, पत्थरों में, ये पत्थर भी तो गिर जाते हैं अल्लाह के खौफ से। पहाड़ भी, अगर इस पर कुरान उतरे तो पहाड़ अल्लाह के खौफ से रेजा रेजा हो जाए। लो अनज़लना हादल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियन मुतसद्दियन मिन खशियतिल्लाह। करीब है कि आसमान, जब अल्लाह को बुरा भला कहा जाए, जब अल्लाह को गाली दी जाए, जब अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर की जाए, जब अल्लाह के साथ शिर्क किया जाए, तो इससे आसमान और ज़मीन और पहाड़ों को कितना अफसोस होता है। अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया कि करीब हैं आसमान गिर पड़े, ज़मीन शक हो जाए, वतखिरुल जिबालु हद्दा, पहाड़ रेजा रेजा हो जाए। अंदाउ लिर्रहमानी वलदा, जब पुकारने वाले जब अल्लाह के लिए औलाद मुकर्रर करें, तो आसमान ज़मीन पहाड़ उनकी ये कैफियत हो, गैरत के मारे, गुस्से के मारे, अफसोस के मारे। क़यामत के दिन ज़मीन अपनी खबरें बयान करेगी, क्योंकि अल्लाह का हुक्म होगा। अल्लाह आसमानों को अपना हुक्म वही करते हैं, आसमान उसके मुताबिक अमल करते हैं। तो ये सारी मखलूकात अल्लाह ने किसी न किसी काम के लिए, किसी न किसी मकसद के लिए पैदा की हैं। इनके अंदर एक ख़ास किस्म का शऊर है, और ये सब के सब मखलूकात ये फितरत पर हैं, तौहीद पर हैं, अल्लाह की अजमत के गुण गाती हैं, अल्लाह की तस्बीह करती हैं, अल्लाह की तारीफ करती हैं, अल्लाह को सजदा करती हैं, अल्लाह के लिए नमाज भी पढ़ती हैं। ये सारी चीज़ें, जानवर हों तो जानवर, जानवर जो हमें रुकू में नज़र आते हैं, तो हम ही जो रुकू करते हैं, गोया कि ये जानवर भी अल्लाह के लिए रुकू में हैं। हमें जो सजदा करते हैं, आप समझिए कि ये हशरात की तरह हम, वो भी अल्लाह के लिए अल्लाह के सजदे में हैं। हर चीज़ अल्लाह की तस्बीह भी करती है। अलम तरा अन अल्लाह युसब्बिहु लहु मन फिस समावाति ومن في الأرض والطير صافات، और परिंदे भी सफ़ों में पर फैलाए हुए। और मैंने कहा हर चीज़ अल्लाह को सजदा भी करती है, जमादात हों या ये जानवर हों, परिंदे हों, चरिंद परिंद हों। अलम तरा अन अल्लाह यस्जुदु लहु मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, ज़मीन व आसमान की हर चीज़ अल्लाह को सजदा करती है। व शम्सु, सूरज भी, वल कमर, चाँद भी, वल नजूम, सितारे भी, वल जिबालु, पहाड़ भी, व शजर, दरख्त भी, व दवाबु, और जानवर भी, व कसीर मिन अन्नास, और बहुत से लोग भी जो नेक लोग हैं जो सजदा करते हैं अल्लाह को, और ये नमाज भी पढ़ते हैं। अलम तरा अन अल्लाह युसब्बिहु लहु मन फिस समावाति वल अर्दि वत्तैरु साफ़ात, क्या नहीं आपने देखा कि अल्लाह के लिए ज़मीनों आसमान की हर चीज़, ज़मीनों आसमान की हर चीज़, ज़मीन आसमान भी और इनमें मौजूद हर चीज़ भी अल्लाह के लिए तस्बीह बयान करती है अल्लाह की हमद के साथ। परिंदे भी पर फैलाए हुए, कुल्लुन कद अलिमा सलातहू व तस्बीहा, हर एक ने अपनी नमाज को भी जान लिया है और अपनी तस्बीह को भी जान लिया। हर एक को बड़ा पता है मैंने कैसे अल्लाह की तस्बीह करनी है और कैसे मैंने अल्लाह के लिए नमाज पढ़नी है। ये सारी नमाज भी पढ़ते हैं, सूरज भी सजदा करता है अल्लाह के अर्श के नीचे जाकर। तो ये हुदहुद, इसके अंदर भी एक ख़ास किस्म का शऊर है। ये कुछ वक्त के बाद आता है, और कुछ वक्त के बाद आकर कहता है ऐ सुलेमान अलैहिस्सलाम, मैं लेट हुआ हूँ, मेरे पास अपने लेट होने का उज़र है, मैं आपके पास वो ख़बर लाया हूँ जिसका आपको भी नहीं पता। हुदहुद को भी पता है कि सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल क़द्र पैगम्बर को भी गैब का इल्म नहीं है, चूंटी को भी इस बात का पता है। वो कहता है सलमान, मुझे उस बात का पता है जिसका आपको नहीं पता है, और मैं आज जो आपके पास ख़बर लाया हूँ सबा इलाके से, मैं यकीनी ख़बर लाया हूँ।
इन्नी वजद तुम रातन, वो क्या खबर है? वो खबर ये है, इन्नी वजद तुम रातन तमलिकुहुम, मैंने पाया है एक औरत को, तमलिकुहुम, जो बादशाहत करती है उन पर, वह उतियत मिन कुल्ली शई, और वो दी गई है हर शय, वलहा अरशुन अजीम, और उसके लिए एक बहुत बड़ा तख्त है। बेशक मैंने पाया है एक औरत को, वो औरत उन पर हुकूमत करती है, तम लिखू हूं, माला का यम लिखू, बाबे जरा भाई अजरीबू से, ये फेल मुजारे वाहिद मोहनस गाइब का चौथा सीगा है, वो हुकूमत करती है उन पर। उसने कहा, मैं आपके पास ऐसी यकीनी खबर लाया हूं, अजीब खबर लाया हूं, जिसका आपको भी मालूम नहीं है, मैं बताता हूं, आपको इल्म हो जाएगा। अब वो खबर दे रहा है हुदहुद, और वो खबर क्या है? वो खबर ये है कि मैं सबा इलाके से आया हूं, वहां एक कौम है जिस पर एक औरत हुक्मरान है। पहली अजीब चीज जो यकीनी बता रहा हूं कि उसकी हुक्मरान औरत है, और ये अजीब चीज है, हुक्मरान मर्द होते हैं, उसकी हुक्मरान औरत है। हमारे दीन के अंदर भी मर्दों की हुक्मरानी का जिक्र है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस कौम की हुक्मरानी औरत करेगी तो वो कौम कभी कामयाब नहीं होगी। लन युफलिहा कौमुन वल्लौ अमरहुम इमरातन, सही हदीस है। वो कौम हरगिज कामयाब नहीं होगी जो अपना जिम्मेदार, अपना हुक्मरान किसी औरत को बना ले। तो हुदूद कहता है, पहली अजीब चीज जो मैंने देखी है, ये पहले भी अजीब चीज थी, ये परिंदों के यहाँ भी अजीब चीज है, एक फितरी बात है। वो कहता है, मैंने जो पहली अजीब चीज देखी है, मैंने एक औरत को देखा, वो एक कौम पर हुक्मरानी कर रही है, और फिर वो ऐसी कौम है उसके पास बड़ी जाहिरी नेमतें हैं, वो उतियत मिन कुल्ली शई, वो औरत यानी वो कौम और उसकी हुक्मरान औरत है। अब कौम की बात की जाए या हुक्मरान औरत की बात की जाए, मुराद पूरी कौम होगी, बादशाह की बात की जाए, सब उसमें आ जाते हैं। बहूती है, और उसको दिया गया है उस औरत को, मिन कुल्ली शई, हर शय से। ये वही अंदाज है जो पीछे हमने पढ़ा सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम और सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के हवाले से। हमने पढ़ा था कि हजरत सुलेमान ने कहा था, या अय्युह अन्नास उल्लिमना मंतिक अत्तैरी व उतीना मिन कुल्ली शई। और क्या मैंने इसका माना किया था, मिन कुल्ली शई से क्या मुराद है? हर शय मौजूद थी, जरूरत यानी उनकी जरूरत की, यही नहीं, हर शय मौजूद थी, वो नेमतें भी जो जन्नत में होनी है, या हम हर शय में अब हम ऐसी चीजें भी ले लें जो नामुमकिन वजूद हों। तो उतीना मिन कुल्ली शई में तो हर चीज आ जाती है, तो यहां भी वह उतियत मिन कुल्ली शई, उस औरत को, उस मलका को हर शय दी गई थी, यानी दुनिया की सारी नेमतें जो आमतौर पर बादशाहों के पास होती हैं, बड़ी बड़ी नेमतें, वो मौजूद थी। ये कुरान करीम का अंदाज है, एक अरबी जबान का अंदाज है। इससे उलमा ने इस्तदलाल किया है, हर आम से कोई ना कोई चीज खास होती है, हर कायदे से कोई ना कोई चीज मुस्तस्ना होती है, वरना अगर आम अल्फाज दे दिए जाए, अब ये अल्फाज ऐसे हैं जो आम अल्फाज हैं, उतियत मिन कुल्ली शई, उस औरत को हर शय दे दी गई थी, अब हर शय के अंदर तो ऐसी चीजें भी आ सकती हैं जो मुमकिन ही ना हो। तो ये कुरान करीम में ये अंदाज मिलता है, और इससे उलमा ने इस्तदलाल किया है, हर आम से कोई ना कोई खास होता है, आम की दलालत जन्नी होती है, कती नहीं होती, उससे कोई ना कोई खास निकल आता है। जैसे अल्लाह ताला ने उस हवा के बारे में जो कौमे हूद पर चली थी, उसके बारे में सूरह काफ में मौजूद है, तुदम्मिरु कुल्ल शयइन बिअम्री रब्बिहा। समझ आ रही है आपको? तुदम्मिरु कुल्ल शयइन बिअम्री रब्बिहा, क्या पता लगा इससे? कि वो हवा तबाह कर देती थी हर शय को अपने रब के हुक्म से,
अब कुल्ला शही में तो ये सूरह काफ के अंदर जब हवा चली, रीहुन फीहा अजाबुन अलीम, तो उस हवा के बारे में अल्लाह फरमाते हैं तुदम्बिरु कुल्ला शही बि अम्र रब्बिहा। अब ये तुदम्बिरु कुल्ला शही बि अम्र रब्बिहा भी पढ़े और फासबहु ला युरा इल्ला मसाकिनुहुम भी पढ़े, क्या समझ आ रही है? कि वो हवा अपने रब के हुक्म से हर शय को तबाह कर रही थी। वो ऐसे हो गए कुछ देर बाद जब वो हवा चलती रही, आपको पता है वो हवा 7 रातें और 8 दिन चलती रही वाले याजुबिल्ला, तो वो ऐसे हो गए कौम हूद वाले, नहीं दिखाई दिए जाते थे मगर उनके घर, क्या पता लगा कि वो हवा हर शय को तबाह नहीं करती थी, घरों को तबाह नहीं करती थी। घर वैसे रहे और उसके अंदर जिसका जिस पे अल्लाह का हुक्म हुआ वो तबाह हो गया। हाँ, तो अब घर अल्लाह ने खुद मुस्तस्ना कर दिए, हालांकि तुदम्मिरु कुल्ला शही में, कुल्ला शही में तो घर भी आते हैं। समझ आ रही कि नहीं आ रही? ये एक अरबी अंदाज है, एक अरबी मुहावरा है। अब कुल्ला शही तो कहने को आम है, इसमें हर चीज शामिल होनी चाहिए। जब अल्लाह ने हर चीज का कहकर फिर घर मुस्तस्ना कर दिए, इसका मतलब कुल्ला शही से भी कुछ मुस्तस्ना हो जाता है, और ये कोई अरबी लुगत के खिलाफ नहीं है। तो वह ऊतियत मिन कुल्ली शई और ऊतीना मिन कुल्ली शई, उसमें हर चीज मुराद नहीं है। अगर हर चीज ही दुनिया में मिल गई फिर आखिरत और जन्नत की क्या जरूरत है? नहीं, हर वो चीज जो आमतौर पर दुनिया में ज्यादा नेमतें हो सकती हैं, दुनिया में किसी बादशाह के पास जो लश्कर और जो ताकत हो सकती है। तो ये उसूल आपको समझ आ गया कुल्ला शई वाला? हर कायदा, हर उसूल, हर आम, उससे कोई ना कोई चीज खास हो जाती है, और ये कोई टकराव नहीं होता, ये कोई गलत बात नहीं होती। इससे क्या उसूल निकला? अब इख्तलाफ है उलमा में, बाज़ उलमा कहते हैं जो आम होता है ना, अगर हम कहें कि हर एक आया या हर शय दी गई थी, अब उलमा में इख्तलाफ है कि जो आम है, आम की दलालत कती होती है, जन्नी होती है। तो जमहूर की राय यह है आम की दलालत जन्नी होती है, उससे कोई चीज मुस्तस्ना हो सकती है। अगर कोई हमें दलील मिल जाए तो वो चीज मुस्तस्ना हो जाएगी, हम उस मुस्तस्ना चीज को टकराव पैदा नहीं करेंगे आम से उसका, हम कहेंगे आम से उसकी तख़सीस हो गई है। जैसे मैंने अभी आपके सामने कुरान की आयत पेश की कि वह हवा हर चीज को तबाह कर देती थी अपने रब के हुक्म से, लेकिन अगले जुमले से पता लग रहा है कि वो घरों को तबाह नहीं करती थी। जब घर उनको तबाह नहीं हुए, तो उधर मारा गया करो फिर। हाँ, घर तबाह नहीं हुए तो इसका मतलब और भी कई चीजें तबाह नहीं हुई होंगी, कोई दरख्त वगैरह, कोई ऐसी चीजें भी तबाह नहीं होंगी। हर चीज से मुराद फिर वो तमाम उस कौम के अफराद हैं, सारे कौम के अफराद, उनको तबाह और बर्बाद कर दिया। काफिर लोग, मुसलमानों को, हजरत हूद को और ईमान लाने वालों को अलैहिस्सलाम, उनको तो पहले निकाल दिया गया था वहां से, तो वो मुराद होंगे। तो इससे पता लगा कि आम से कोई चीज खास की जाए। अब जो लोग कहते हैं जी आम की दलालत कती होती है, बाज़ लोगों की राय है, बाज़ उलमा की ना, जमहूर की राय यह है आम की दलालत जन्नी होती है, कोई तख़सीस आ जाए तो वो जमहूर तो कहते हैं कि ये आम था और इस आम से ये खास है, ये कोई टकराव नहीं है। वो अब वो कहते हैं जो कहते हैं आम की दलालत कती होती है, वो कोई तख़सीस आ जाए, वो अगर तख़सीस हदीस में आ जाए, आम कुरान में है, वो कुरान को और हदीस को टकरा कर वो कहते हैं ये तो टकराव पैदा हो गया, तो वो अजीब व गरीब फिर उनके लिए ये मसला पैदा हो जाता है जमा तत्बीक का। हालांकि अगर एक आम चीज़ कुरान में आ जाए, उसी की तख़सीस कुरान में आ जाए या हदीस में आ जाए, तो इसमें कोई टकराव है ही नहीं। बहरहाल ये गहरी बात है, ये उसूल यहाँ से पता लग रहा था, मैंने कहा मैं उसकी तरफ इशारा कर लूँ, क्योंकि अब आप भी 7वें सेमेस्टर में पढ़ रहे हैं। तो मैंने पाया एक औरत को जो उन पर हुकूमत कर रही थी और उसे हर शय दी गई थी। तो यहाँ हर शय से मुराद हर शय नहीं है, यानी इससे मुराद बहुत ज्यादा नेमतें हैं दुनिया की जो उसे दी गई थी। वलहा अर्शुन अज़ीम। इसको जी, दुनिया के लिहाज से हर शय कह सकते हैं, किस एतबार से? नहीं, दुनिया के एतबार से। दुनिया के एतबार से भी हर शय नहीं दी गई थी, दुनिया की सारी नेमतें भी इस, यानी बहुत ज्यादा नेमतें मुराद है।
अगर दुनिया के एतबार से हर शय होती, मसलन आप इख्तदार ही ले लें, हुकूमत ही ले लें, क्या उसकी हुकूमत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ज्यादा बड़ी थी? इख्तदार ही ले लें तो बिल्कुल यानी एक ये यानी वउतियत बिल्कुल निशई एक आम चीज बयान हुई है, तो हर आम से हर उसूल से कोई ना कोई चीज मुस्तस्ना हो सकती है। हाँ, दलील के साथ होगी, ऐसे ही नहीं होगी, ये कॉमन सेंस की बात है, ये हर बंदे को समझ आती है। अगर कहा जाए कि जी फलां शख्स बहुत मालदार है, उसके पास हर नेमत है, तो अगला बंदा समझ जाएगा कि हर नेमत से मुराद बहुत ज्यादा नेमतें हैं, ये एक मुबालगे का एक अंदाज है। कोई बंदा ये नहीं कहेगा कि कोई यानी दुनिया और आखिरत की सारी नेमतें हैं, या आखिरत भी छोड़ दें, दुनिया की सारी नेमतें। ये भी अगले बंदे को समझ आता है कि जब हम कहते हैं फलां के पास तो हर नेमत मौजूद है, ये हम भी जो है कह देते हैं उर्दू जबान में, हम जब कहते हैं फलां के पास हर नेमत है या दुनिया जहां की नेमतें मौजूद हैं, तो उसका मतलब ये नहीं कि सारी नेमतें हैं, ये एक मुबालगे का एक अंदाज होता है। और वो दी गई थी हर शय। हाँ, या किसी ने कुछ सवाल किया है? ला सलात लिमल्लम यकरा बिफातिहत किताब, रवायत पर भी यही उसूल लगेगा। मैंने कहा उसकी दलील होनी चाहिए हमारे पास, कोई करीना उसका होना चाहिए, करीना हो तो वो तख़सीस हो जाएगी। अभी जो हदीस है ला सलात लिमल्लम यकरा बिफातिहत किताब, कि जो बंदा सूरह फातिहा ने पढ़े उसकी नमाज नहीं होती, अभी एक उसूल है उमूमी, कोई तख़सीस इससे होगी तो कोई उसकी दलील चाहिए होगी, कोई करीना चाहिए होगा, कोई दलील चाहिए होगी कि फला नमाज जो है वो हो जाती है, कोई वो कतई दलील होगी, कोई तख़सीस मिल जाएगी तो ठीक है, नहीं मिलेगी तो इस उसूल को चलाना पड़ेगा। जब तक तो कोई दलील नहीं मिलती, कोई अकली दलील ही मिल जाए, कोई फसाहत तो बलागत की दलील ही मिल जाए। वला हा अर्शन अज़ीम, और उसका बहुत बड़ा अर्श है, बहुत बड़ा तख्त है उसका। इस तख्त के बारे में बड़े मुबालगे मौजूद हैं इसराइलियात में, तफसीरी रिवायात में। बास कहते हैं जी वो 60 हाथ लंबा और 30 हाथ चौड़ा वो तख्त था, 40 हाथ ऊंचा वो तख्त था, इस तरह करके बड़े बड़े मुबालगे मौजूद हैं। एक हाथ तकरीबन 1.5 फुट का होता है, 60 हाथ यानी आप समझिए तकरीबन 90 फुट, 100 फुट का लंबा, तकरीबन 50 फुट समझिए चौड़ा, और कुछ 40 फुट के करीब 60-70 फुट ऊंचा जमीन से। अरे ये वाला तो बहुत बड़ा तख्त था, आम बादशाहों के तख्तों से एक बड़ा, और सिर्फ बड़ा नहीं बल्कि हीरो जवाहरात से लदा हुआ, और याकूत और हीरे जवाहरात उसमें जड़े हुए थे, बहुत कीमती किस्म का तख्त उसका था, बादशाह वगैरह ये कीमती तख्त बनाकर फख्र करते हैं, गुरूर करते हैं, अपनी शान शौकत को नुमाया करते हैं। तो ये बात हुदूद हुदूद ने सैयदना सुलेमान अलैहि सलाम को बताई। वजदतुहा व कौमहा यसजुदून अलिशम्स मिन दूनिल्लाह, कहता है हुदूद, मैंने पाया है उसको, इस औरत को, अब अल्लाह का दिया हुआ इतना कुछ है, अल्लाह की इतनी नेमतें अल्लाह ने दी हैं, लेकिन कितनी अजीब बात है कि ये लोग अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, अल्लाह की इबादत नहीं करते। मैंने इसे पाया है व कौमहा, और इसकी कौम को भी, यसजुदून अलिशम्सि मिन दूनिल्लाह, वो सजदा करते हैं सूरज को अल्लाह को छोड़कर। सुभान अल्लाह, कितनी तकलीफ है और कितनी गैरत है हुदहुद को, एक परिंदे को, छोटे से परिंदे को जो फितरत पर होता है, उसे कितनी तकलीफ होती है जब सारी नेमतें अल्लाह की हों और सजदा और इबादत गैरुल्लाह की हो रही हो। अल्लाह की मखलूक की ही, सूरज अल्लाह की मखलूक है, सूरज बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, इंसानों को बहुत फायदा देता है अल्लाह के हुक्म से, तो सूरज को सजदा करना है कितनी बड़ी बेवकूफी है, सजदा करना है तो सूरज के रब को करना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान में, अमिन आयात ही लैलु व नहारु व शम्सु व अल-क़मर, अल्लाह की बड़ी बड़ी निशानियों में से रात और दिन और सूरज और चांद, ला तस्जुदू लिश्शम्सि व ला लिल-क़मरि
वस्जुदू लिल्लाहि अल्लज़ी खलक़हुन, सूरज और चांद को सजदा न करो, उस रब को सजदा करो जो सूरज और चांद को भी कभी खालिक है, उनको भी पैदा करने वाला है, सुभानहु व तआला, सुभानल्लाहिल खालिक। कुछ लोग ये फलां बड़ा करने वाला है, फलां बड़ी फजीलत वाला है, फलां से मदद मांगनी चाहिए, फलां हाजत रवा है, मुश्किल कुशा है। आज ही मैं कहीं सूरह फातिहा पढ़ा रहा था तो वहाँ इयाका नाबुदु व इयाका नस्तईन कुछ वजाहत की, तो आगे से बच्चे थे, उन्होंने सवाल किया, तो उन्होंने कहा कि जब दुआ करते हैं तो फिर अल्लाह के अलावा किसी से दुआ नहीं करते। मैंने कहा नहीं करते, तो अल्लाह के अलावा किसी का वास्ता भी नहीं देते, वसीला भी नहीं देते। तो मैंने उनको बताया कि अल्लाह के नामों का वसीला देना चाहिए, अपने अमाल का वसीला देना चाहिए, ये किसी बुजुर्ग के पास जाकर उनसे दुआ कराई जा सकती है। तो कहने लगे हम बुजुर्गों से भी नहीं मांग सकते, बुजुर्ग भी है उनसे भी बहुत से लोग मांगते हैं। मैंने कहा कि बुजुर्गों से मांगने की बजाय, नबियों से मांगने की बजाय हम उनसे क्यों ना मांगे जैसे नबी खुद मांगा करते थे, नबी करीम से मदद क्यों मांगी जाए, या अल्लाह या रसूल अल्लाह क्यों कहा जाए, जिस तरह या अल्लाह लिखते हैं मदद के लिए, या रसूल अल्लाह क्यों लिखें, या रसूल अल्लाह मदद क्यों लिखें, ये सब तुम्हारा करम है, आका के बाद अब तक बनी हुई है, कारोबार में तरक्की हो रही है, बरकत हो रही है नबी सल्लम की बरकत से, नबी करीम सल्लम के करने से, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लेकर उनसे मदद मांगी जाए, फिर अब्दुल क़ादिर जिलानी से मदद मांगी जाए। हम मखलूक से क्यों मदद मांगे, मखलूक की इबादत क्यों करें, दुआ करना, दुआ करना मदद मांगना इबादत होती है, अद्दुआहु वल इबादा हदीस में आता है, कुरान से भी साबित होता है, किसी की से दुआ करना ही उसकी इबादत करना है। तो हम मखलूक से क्यों मदद मांगे, मखलूक की इबादत क्यों ना करें, क्यों करें हम, उस चाहे कितनी बड़ी मखलूक क्यों नहीं है, हम उसके रब की इबादत क्यों ना करें, जिससे वो मदद मांगता था हम उससे मदद क्यों ना मांगे। नबी करीम सल्लम किससे मदद मांगते थे, जंगे बदर में, जंगे उहद में, बीमारी में, मुश्किलात में, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु किससे मदद मांगते थे, औलिया अल्लाह किससे मदद मांगते हैं। तो सूरज कितना बड़ा क्यों ना हो जाए, चांद कितना बड़ा क्यों ना हो जाए, हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद क्यों ना हो जाए, ये बात तो एक परिंदे को भी समझ आती है। वो गैरत खाते हुए कहता है कि मैंने उसको, उस औरत को भी पाया है, उसकी कौम को भी पाया है, वो अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं। कितनी अजीब बात है, कितनी बेवकूफ़ी की बात है। क्या कहता है, हुदहुद वज़य्यना लहुम अश्शैतानु आमालहुम, और मुज़य्यन कर दिया उनके लिए शैतान ने उनके आमाल को। ये शिर्किया अमल है, अल्लाह को सबसे ज़्यादा नापसंद है अमल शिर्क, और वो खुश होकर ये काम कर रहे हैं, नेकी समझ कर ये काम कर रहे हैं। आमतौर पर शिर्किया मामलात नेकी समझ के किए जाते हैं। अभी जो दरबारों में हमारे यहाँ जो कुछ शिर्कियात और बिदियात होती हैं नेकी के नाम पर होती हैं, बिदतें, खुराफात, लोग टाइम भी लगाते हैं, लोग पैसे भी लगाते हैं, सही कामों पे टाइम नहीं लगाना, पैसे नहीं लगाने, और शिरक और बिदात पे पैसे भी लगाने हैं, टाइम भी लगाना है, और समझते हैं हम नेकी कर रहे हैं। शैतान ने बुरे अमाल को, बदतरीन अमल को, शिरक को, जो अल्लाह ने माफ़ी नहीं करना तौबा के बगैर, और जो बंदा शिरक करे अल्लाह ने जन्नत हराम कर दी है उसके ऊपर, शैतान ने शिरक को, इन बुरे अमाल को उनके लिए मुज़य्यन किया हुआ, वो नेकी समझ के ये काम करते हैं। फसद्दहुम अनिस्सबीली, रोक दिए हैं उन्हें सीधे रास्ते से शैतान ने, फहुम ला यहतदून, बस वो हदायत नहीं पाते। वो ये काम कर रहे हैं, शिर्किया आमाल कर रहे हैं, और समझ रहे हैं कि हम नेक काम कर रहे हैं, हम अच्छे काम कर रहे हैं, शैतान ने उनको बुरे कामों पे लगाया हुआ है, और सीधे रास्ते से शैतान ने उन्हें रोक दिया है, शैतान ने उनके लिए उनके अमाल को मुज़य्यन कर दिया है। जब बंदा गलत रस्तों पर चल जाता है फिर सीधे रस्तों पर नहीं चलता, ये नहीं होता कि वो गलत रस्ते पर भी चले और साथ सीधे रस्ते पर भी चले। जब एक बंदा शिर्क के रस्ते पर चलना शुरू हो जाता है फिर वो ये नहीं होता कि फिर वो गैरुल्लाह की भी इबादत करे साथ साथ अल्लाह की भी इबादत करे, नहीं, फिर अल्लाह से ताल्लुक ख़त्म होते होते गैरुल्लाह से ताल्लुक बढ़ जाता है। किसी का ताल्लुक वैसे तो अगर कोई अल्लाह को भी पुकारता रहे, गैर अल्लाह को भी पुकारता रहे, ये भी शिर्क है। कोई अल्लाह को ज्यादा पुकारे, 80 दफा अल्लाह को पुकारे, 20 दफा गैर अल्लाह को पुकारे, ये भी शिर्क है।
90 दफा अल्लाह को पुकारे, 10 दफा गैर अल्लाह को पुकारे, ये भी शिर्क है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ये भी शिर्क है। होता क्या है कि जो अल्लाह को छोड़कर गैर अल्लाह को पुकारना शुरू कर देता है, फिर वो ये भी नहीं करता कि, हालांकि कई दफा कहते हैं अल्लाह बड़ा रब है और ये बाकी तो ये छोटे छोटे हैं, ये तो अल्लाह को राजी करने के लिए, इस किस्म की तावीलें लोग करते हैं, लेकिन खुद मान रहे होते हैं मुंह से असल तो अल्लाह ही है, खुद मुंह से मान रहे होते हैं शिरक करने वाले, लेकिन उनका गैर अल्लाह से इतना ताल्लुक हो जाता है कि वो अल्लाह को छोड़कर सारी उनकी हाजतें, यानी वो अल्लाह से उतना नहीं मांगते जितना गैर अल्लाह से मांगते हैं, उनकी मोहब्बत अल्लाह से ज्यादा गैर अल्लाह से हो जाती है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, वमिन अन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बुनहु कहुब्बिल्लाह, इनमें से ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने अल्लाह के अलावा माबूद बना रखे हैं और वो उनसे उस तरह मोहब्बत करते हैं जैसे अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए, अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, बल्कि अगर अल्लाह की तौहीन हो वो काबिल बर्दाश्त होती है उनके लिए, अपने बुतों की अपने माबूदों की तौहीन उनके लिए काबिल बर्दाश्त नहीं होती। अगर तौहीद की बात हो चेहरे बिगड़ जाएंगे उनके, अगर शिर्क की बात हो तो खिल उठते हैं वो। अल्लाह के लिए भी वो नियाज निकालते हैं, गैर अल्लाह के लिए भी निकालते हैं, कभी कम पड़ जाए उनके लगाए हुए हिसाब से अल्लाह के हिस्से में कमी कर लेते हैं, गैर अल्लाह के हिस्से में कमी नहीं करते। ये बातें अल्लाह ने कुरान में जिक्र की हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अगर वो अल्लाह और गैर अल्लाह को बराबर रखें या अल्लाह को गैर अल्लाह से ज्यादा पुकारें तो ये काबिल कबूल है अल्लाह के लिए, नहीं, काबिल कबूल तो 1% भी गैर अल्लाह की इबादत काबिल कबूल नहीं है। लेकिन अल्लाह बताते हैं कि जब अल्लाह के साथ गैर अल्लाह की भी इबादत शुरू हो जाती है फिर वो गैर अल्लाह सिर्फ शिर्क नहीं होता, वो यानी अब मस्जिद में देंगे ये शिर्क और बिदात वाले लोग, मस्जिद में देंगे, मस्जिद में रद्दी चीज देंगे, मस्जिद में मिलावट वाली चीज देंगे, अगर वो दरबार में देंगे तो दरबार में रद्दी चीज भी नहीं होगी, मिलावट वाली चीज भी नहीं होगी। अल्लाह के नाम पे देंगे तो उसमें रद्दी चीज भी होगी, मिलावट वाली चीज भी होगी, गैर अल्लाह के नाम पे देंगे, ग्यारहवीं के नाम पे देंगे, उसमें ना रद्दी चीज होगी ना उसमें मिलावट होगी, वो समझते वहां पकड़ हो जाएगी, यहाँ पकड़ नहीं होगी, नऊज़ बिल्लाह ही मिल जाएगी। कैसा अजीब, कैसा बदतरीन अकीदा है, शैतान ने कैसे बरगिलाया हुआ है, बुरे अमाल को मुजयन किया हुआ है। जब बंदा सुन्नत पे अमल करता है बिदत से वो कोसों दूर होता है, जब बिदत शुरू कर देता है तो वो आहिस्ता आहिस्ता सुन्नत से हटता जाता है, जो बिदत पे अमल शुरू कर देता है फिर एक वक्त आता है कि सारी सुन्नतों को छोड़ देता है, वो सिर्फ बिदात पर अमल करना शुरू कर देता है। आप देखिए जो लोग बिदत और इन खुराफात में पढ़ते हैं वो लफ्ज़ तौहीद से चिढ़ना शुरू कर देते हैं, तौहीद से, इखलास से, शिर्क के लफ्ज से चिढ़ना शुरू कर देते हैं, हालांकि एक मुसलमान शिर्क के लफ्ज से कभी नहीं चिढ़ सकता। शिर्क से बड़ा गुनाह क्या हो सकता है, किसी मुसलमान को भी कहा जाए कि अल्लाह हमें शिर्क से बचाए तो अगला बंदा उसको फौरन परेशान होना चाहिए कि मैं अपना मुहासबा करूं कहीं मैं शिर्क में मुबतला तो नहीं हो गया, वो तो आपसे लड़ना शुरू कर देगा अगर आप किसी से शिर्क की बात करो, किसी से बिदत की बात करो। नबी हसन ने फरमाया कुल्लु बिदातिन ज़लाला, हर बिदत गुमराही में ले जाने वाली, वो कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, और हर गुमराही जो है वो आग में ले जाने के बायस है। बिदत का लफ्ज़ बोलो आपसे लड़ना शुरू कर देंगे, शिर्क का लफ्ज़ बोलो आपसे लड़ना शुरू कर देंगे। कोई ये ना भी कहे कि आप शिर्क कर रहे हैं, आप बिदत कर रहे हैं, कोई ये कहे कि हम अपना जायजा लेंगे हम शिर्क और बिदत में मुबतला तो नहीं हो रहे, तो वो मसला हो जाएगा। तो शैतान ने उनके लिए बुरे अमाल को मुजयन कर दिया है और उनको रोक दिया है सीधे रस्ते से, वो हदायत नहीं पाते। अल्लाह यस्जुदु लिल्लाहि अल्लज़ी युख़रिजुल खब'अ, अल्लाह यस्जुदु, इसके बारे में दो राय हैं इसकी तफसीर के बारे में। एक तफसीर ये है कि ये अल्लाह, ये अन और ला है, और यस जुदू, यस जुदू असल में यस जुदू ना था, क्या मतलब हुआ, अन की वजह से, ये आपको पता अगर यस जुदू ना हो तो ये फेल मुजारे की रफी हालत होती है, अगर पीछे अन आ जाए तो अन नसब दे देता है,
तो अन और यश जुदू के दरमियान ला है। अगर यश जुदू ना हो तो वो सब सजदा करते हैं, और अगर अन यश जुदू हो ये कि वो सजदा करें, और अगर अल्ला यश जुदू हो तो क्या माना होगा, ये कि वो सजदा ना करें। तो एक तफसीर ये है कि ये अल्ला असल में अन और ला है। यस जुदू ये के नहीं वो सजदा करते, इसका ताल्लुक भी पिछले जुमले से होगा। शैतान ने उन्हें सीधे रस्ते से रोक दिया है, वो इस बात की हिदायत नहीं पाते ये कि वो सजदा नहीं करते अल्लाह के लिए, यानी वो हक हदायत नहीं पाते। उनको क्या हदायत पानी चाहिए थी, उन्हें अल्लाह को सजदा करना चाहिए था, लेकिन वो हदायत नहीं पाते, वो अल्लाह को सजदा नहीं करते। ये कि नहीं वो सजदा करते उस अल्लाह के लिए, अल्लज़ी जो युख़रिजुल खबआ निकालता है पोशीदा चीज को, फिस समावाति वल अर्ज़ी आसमानों में और जमीन में, वयालमु मा तुख़फ़ूना व मा तुलिनून, और वो जानता है जो तुम छुपाते हो और जो तुम जाहिर करते हो, यानी वो अल्लाह जो जमीन और आसमान की पोशीदा चीजें निकालता है, बारिश आती है जमीन की पोशीदा चीजें, जमीन के नबातात, जमीन के मादनियात, जमीन से खजाने निकलते हैं, आसमानों के खजाने अल्लाह ताला निकालते हैं बारिश की सूरत में, दीगर अल्लाह की नियमतों की सूरत में, ये सारी नियमतें अल्लाह की तरफ से आती है। जमीन और आसमान की पोशीदा चीजें अल्लाह की तरफ से हासिल होती हैं। तो जो अल्लाह जमीन और आसमान की पोशीदा चीजें निकालता है, जो अल्लाह तुम्हारे मख्फी चीजें, तुम्हारी अलानिया चीजें जानता है, ये उस अल्लाह के लिए सजदा क्यों नहीं करते, ये उस अल्लाह को छोड़कर सूरज के लिए सजदा क्यों करते हैं, ये कौन कह रहा है? हुदहुद कह रहा है, अपने दुख का, अपनी तकलीफ का इजहार कर रहा है कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। एक तफसीर। और दूसरी तफसीर क्या है? दूसरी तफसीर ये है कि यहाँ किरात भी है, अला यसजुदू, खबरदार यसजुदू, फिर ये या यसजुदू, ये फिल मुजारे का या नहीं है, ये या अलिफ या है जो पुकारने के लिए है, ए लोगों। और जब यसजुदू को आगे से मिला दिया तो असल में लफ्ज़ उस जुदू है, तो खबरदार ए लोगों सजदा करो लिल्लाही, उस अल्लाह के लिए। ये हुदहुद कह रहे हैं, गायबाना दावत दे रहे उन्हें तौहीद की, खबरदार ए लोगों सजदा करो अल्लाह के लिए, वो अल्लाह जो कि पोशीदा चीजों को निकालता है आसमान से और जमीन से, और वो जानता है जो तुम छुपाते हो, जो तुम जाहिर करते हो। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुआ, अल्लाह वो अल्लाह जिसके अलावा कोई माबूदे बरहक नहीं, रब्बुल अर्शिल अज़ीम, वो अर्श अजीम का रब है। यानी तुम इसलिए अल्लाह को छोड़कर गैर अल्लाह की इबादत करते हो, अल्लाह ने तुम्हें बड़ी नियमतें दे रखी हैं, अल्लाह ने तुम्हें इतना बड़ा अर्श दे रखा है, भाई अल्लाह अर्श अजीम का रब है, अल्लाह के अर्श का मुकाबला तो दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता, दुनिया की कोई नियमत नहीं कर सकती। अल्लाह का अर्श, अल्लाह ने अपने अर्श का जिक्र किया, अल्लाह ने फरमाया अल्लाह वो अल्लाह, उस अल्लाह को छोड़कर तुम गैर अल्लाह की इबादत करते हो जो अर्श अजीम का भी रब है। अल्लाह ने अर्श अजीम के रब होने की बात की क्योंकि अर्श अल्लाह की मखलूकात में से अपने हुजम के एतबार से, अपनी कीमती होने के एतबार से सबसे बड़ी और सबसे बुलंद मखलूक है, क्योंकि पीछे अर्श का जिक्र आया उस मलका का, तो वो अपने अर्श पर, अपने तख्त पर और अपने माल दौलत पर, अपनी दुनिया की नियमतों पर जो अल्लाह की तरफ से उसे मिली हैं, उस पर ना इतराए, वो सूरज को छोड़कर उस अल्लाह की इबादत करे जो अल्लाह हर चीज़ का मालिक है और वो अर्श अजीम का रब भी है। इसी पर बस करते हैं, इंशाल्लाह कल इसको फिर आगे पढ़ेंगे।